guys, welcome back to my channel Bansal Biology. And today's topic is very, very important. In this topic, we are discussing about human evolution, and there is very, very much chance that NEET will ask a question regarding this. So in this, you have to learn about all the names through which human evolution has occurred. So in this video, we are going to discuss all the important questions which NEET can ask in this year. So do not skip the video. Please watch until the end, as we are going to discuss about all the important topics, all the important words which are important for the NEET paper. And also we are going to discuss about some tricks which are important to remember all these things. So let's get started with the video. So first of all, let us see the human names which have evolved with time. Okay, so in human evolution, the first one was Dryopithecus, then it was Ramapithecus, then Australopithecus, Homo habilis, Homo erectus, Cro-Magnon man, and in between these two, there was Homo sapiens, Neanderthalans, then is Homo sapiens sapiens. So for remembering this whole chart, the trick is Dr. Ram and Hanuman, homeopathy nahi, cancer specialist hai. There is a confusion with the person that is Hanuman and Ram are homeopathic doctors. So we are clearing his doubt that no, they are cancer specialist. So in from Doctor, it's Dryopithecus. From Ram is Ramapithecus, very easy to remember. Then from and it's Australopithecus, very easy. Then from Hanuman, it is Homo habilis. Then from homeopathy, it is Homo erectus. Then from Nai, it is Neanderthalensis. Then from cancer, it is Cro-Magnon. Then from specialist, it is Homo sapiens sapiens. From specialist, it is Homo sapiens sapiens. So now is when they have evolved. They have evolved either million years ago or 1,000 years ago. So Dryopithecus have evolved 20 to 25 million years ago. After that, Ramapithecus have evolved 14 to 15 million years ago. So for this, you can say that Dryopithecus have evolved 20 million years ago and Ramapithecus have evolved 5 million years ago. So 20 minus 15 is equals to 20 minus 5 is equals to 15. So through this you can remember then 15 to 5. So 15 minus 10 is equals to 5 million years ago. ठीक है, पहले 20 में से 5 आपने रिमूव किया तो 15 आ गया, 15 में से 10 रिमूव किया तो 5 आ गया. देन फ्रॉम 5 टू 1.7, देन फ्रॉम 1.7 1.5 मिलियन ईयर्स अगो कौन आए थे? होमो इरेक्टस, होमो हैबिलिस कब आए थे? 1.7 मिलियन ईयर्स अगो. और फिर नियंडरथलेंस आए थे पूरा 1 लाख ईयर अगो. एंड आफ्टर दैट Cro-Magnon man, या फिर हम क्या बोल सकते हैं, होमो सेपियन फॉसिलिस कब आए थे? 35,000 ईयर्स अगो. एंड फाइनली द मॉडर्न मैन होमो सेपियन सेपियंस कब आए थे? 25,000 ईयर्स अगो. तो इधर कितने का डिफरेंस है? इधर डिफरेंस है 10,000 ईयर्स का. ओके, एंड ऊपर तीन तो आपको बहुत ईजिली रिमेंबर हो सकते हैं. क्या है? 20 में से 5 रिड्यूस किया 15, और 15 में से 10 रिड्यूस किया तो 5. देन आता है क्रेनियल कैपेसिटी. व्हाट वाज द कैपेसिटी ऑफ देयर ब्रेन? सो द क्रेनियल कैपेसिटी फॉर ऑस्ट्रेलोपिथेकस इज 500 एंड फॉर होमो हैबिलिस इज 700. तो कितने से प्लस करना है? 200 से प्लस करना है. वंस अगेन, कितने से प्लस करना है? 200 से. होमो हैबिलिस की कितनी है? 700. और होमो इरेक्टस की कितनी है? 900. तो 200 प्लस 200. उसके बाद होमो इरेक्टस से होमो सेपियंस नियंडरथैलेंस की कितनी है? 1400. तो कितना प्लस करना है आपको? 500, जितनी किसकी थी? फर्स्ट वाले की. उसके बाद 1400 से 1650, 250 आपको प्लस करना है 500 से, उसका पूरा हाफ आपको प्लस करना है. उसके बाद आपको माइनस करना है 200. तो आपको इससे याद रहेगा कि Cro-Magnon मैन की सबसे ज़्यादा क्रेनियल कैपेसिटी थी, और आज का जो ह्यूमन है उसकी कितनी है? 1450. So 200, 200, 500, 250 and then minus 200. इससे क्या हो जाएगा? आपको सारी क्रेनियल कैपेसिटी याद हो जाएगी. तो इसमें क्वेश्चंस क्या क्या आ सकते हैं? अभी तक जो हमने डिस्कस किया कि कौन सा ह्यूमन कब इवॉल्व हुआ था, 1.7 मिलियन ईयर्स अगो, 1.5 मिलियन ईयर अगो, या फिर क्या पूछा जा सकता है कि क्रेनियल कैपेसिटी क्या थी? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है. ठीक है, उसके बाद क्या है? जो होमो इरेक्टस है उसके 3 फॉसिल्स थे. कौन कौन से फॉसिल थे? जावा मैन, पैकिंग मैन और हेडलबर्ग मैन.
तो इसके लिए क्या निमोनिक है, जावा पर हेडलबर्ग, ठीक है, जो जावा है उस पर कौन बैठा है, हेडलबर्ग बैठा है. तो तीनों याद हो जाएंगे, जावा, पेकिंग एंड हेडलबर्ग. बहुत ही इंपॉर्टेंट सिंपल निमोनिक है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये तीनों. इन तीनों के बारे में भी पूछा जा सकता है. अब हम एक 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 ह्यूमन के बारे में डिस्कस करेंगे, व्हाट आर द इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक दैट कैन बी आस्क्ड इन नीट पेपर. सो फर्स्ट ऑफ ऑल इट्स ड्रायोपथीकस. ड्रायोपथीकस को क्या बोला जाता है, कॉमन एंसेस्टर ऑफ ह्यूमन एंड एप. Now the question can be asked, which of the following is the common ancestor of human and ape? If you know that Dryopithecus, then tick, 4 marks are yours. So very important. And they are known as ape-like organism. Dryopithecus were not man-like, they were ape-like, and they ate soft fruit and leaves. क्या खाते थे वो, सॉफ्ट फ्रूट खाते थे और लीव्स खाते थे. और इनके फॉसिल्स हमें कहाँ से मिले, इनके फॉसिल्स हमें मिले अफ्रीका से एंड यूरोप से, फ्रॉम अफ्रीका एंड यूरोप. सो आपसे पूछा जाए फ्रॉम यूरोप एंड अफ्रीका से किसका मिला था फॉसिल्स, तो आप बता सकेंगे ड्रायोपथीकस, वेरी इजी. नेक्स्ट इज रामापथीकस. रामापथीकस नाम से ही पता चल रहा है, रा. सो इनके फॉसिल्स हमें कहाँ से मिले होंगे, ऑब्वियसली इंडिया से मिले होंगे, ठीक है. ये जो थे, अब ये क्या थे, एप लाइक थे. ड्रायोपथीकस, रामापथीकस वर लाइक मैन लाइक. सो आपसे क्वेश्चन पूछा, हु वाज द फर्स्ट मैन लाइक ऑर्गेनिज्म, सो यू कैन से रामापथीकस, वेरी इजी. एंड देन दे एट हार्ड नट एंड सीड. ये क्या खाते थे, सॉफ्ट फ्रूट एंड लीव्स. ये क्या खा सकते हैं, हार्ड नट एंड सीड. ओके, तो नेक्स्ट इज ऑस्ट्रेलोपथीकस. ऑस्ट्रेलोपथीकस का क्या इंपॉर्टेंट है, ये थे फर्स्ट एप मैन, या फिर हम क्या बोल सकते हैं, मैन लाइक एप. कि ये थे तो एप, पर ये कैसे थे, मैन लाइक थे. तो अब क्वेश्चन पूछना चाहेगा, हु वॉज द फर्स्ट एप मैन और हु वॉज द फर्स्ट मैन लाइक एप. तो आप बता सकोगे ऑस्ट्रेलोपथीकस. ये क्या खाते थे, ये भी सिर्फ और सिर्फ फ्रूट खाते थे. अभी तक इन लोगों ने, ये ओमनीवोरस नहीं बने हैं, ये सिर्फ और सिर्फ क्या है, अभी तक हर्बीवोरस है. और ये कहाँ से मिले थे, ये मिले थे अफ्रीका से. इनके जो फॉसिल्स है, फ्रॉम वेयर वी गेट इट फ्रॉम अफ्रीका. नेक्स्ट मोस्ट इम्पॉर्टेंट पॉइंट, कि उन्होंने यूज करना शुरू कर दिया था स्टोन्स को फॉर टूल्स. वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट, कि विच ऑफ द फॉलोइंग हैज स्टार्टेड यूजिंग स्टोन एज अ टूल, तो उसका क्या आएगा, ऑस्ट्रेलोपथीकस. बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये पॉइंट. नेक्स्ट इज होमोहैबिलस. होमोहैबिलस को क्या बोला जाता है, होमोहैबिलस को बोला जाता है हैंडी मैन या फिर स्किलफुल टूल मेकर. इन्होंने क्या किया, स्किलफुल टूल मेकिंग शुरू कर दी. इन्होंने तो सिर्फ शुरू किया था बनाना, लेकिन ये क्या करने लगे, स्किलफुल टूल मेकिंग करने लगे. तो आपसे पूछा जाए हैंडीमैन कौन है, तो आप बता पाएंगे होमो हैबिलस. ये क्या थे, ये प्रोबेबली ईट करते थे मीट. तो यहाँ पे आ गया पहला ऑर्गेनिज्म जिसने मीट का कंजम्पशन शुरू किया, वॉज होमो हैबिलस. ये टूल मेकर थे, ठीक है. एंड क्या था, ये कहाँ रहते थे, केव्स में रहते थे. इनकी जो पूरी जो थी कम्युनिटी, वो कहाँ रहती थी, केव्स में रहती थी. एंड दे शो केयर फॉर यंग वंस, विच इज़ अ ह्यूमन कैरेक्टरिस्टिक. सो हु स्टार्टेड फॉर केयरिंग फॉर यंग वंस, देवर होमो हैबिलस. देन इट्स होमो इरेक्टस. होमो इरेक्टस को हम इरेक्ट मैन भी कहते थे, क्योंकि उन्होंने क्या करना शुरू कर दिया, सीधा चलना शुरू कर दिया. इरेक्ट मतलब क्या था, सीधा चलना शुरू कर दिया, क्योंकि पहले जो थे हम झुक के चलते थे, लेकिन फिर क्या हो गया, ह्यूमन सीधे चलने लग गए एज इवोल्यूशन आकर. ये भी कैसे थे, ये भी ओमनीवोरस थे. कैसे थे, ये ओमनीवोरस थे. एंड वेरी इंपॉर्टेंट, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, फर्स्ट वन टू यूज fire. Who was the first one to use fire? Homo erectus. Very, very important. And in that, specifically, who used fire? Java man. Who used fire? Java man for defense and for cooking. For defense and cooking. Aur Java man kahan se mila tha iska? Indonesia se. Indonesia se iske fossils mile the. Kiske? Java मैन के. पैकिंग मैन के मिले थे चाइना से, और हेडलबर्ग का मिला था जर्मनी से.
ठीक है, और जावा मैन का कहाँ से मिला था? इंडोनेशिया से. गॉट इट. नाउ नेक्स्ट इज होमो इरेक्टस हो गया, नियंडरथलिंस. नियंडरथलिंस जो थे उनमें क्या स्पेसिफिक थी? वो भी कहाँ से मिले थे? जर्मनी से मिले थे. उनके भी जो फॉसिल है वो कहाँ से मिले थे? जर्मनी से मिले थे. अब इनके बारे में इम्पॉर्टेंट पॉइंट क्या आएगा? ये जो थे कोल्ड टेम्परेचर को अडैप्ट कर सकते थे. इनके पास क्या था? दे कैन अडैप्ट कोल्ड टेम्परेचर. ये कैसे थे? हंटर्स थे. क्या शुरू कर दिया इन्होंने? हंट करना शुरू कर दिया. नेक्स्ट वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट इज स्किन इन टू क्लोथिंग, यानी कि इन्होंने क्या यूज़ करना शुरू कर दिया? कपड़े पहनना शुरू कर दिया था इन्होंने. एंड वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट, दे स्टार्टेड बरीड डाइड विथ फ्लावर्स एंड टूल्स. मतलब उन्होंने जो मर गया है उनको किससे किससे बरी करना शुरू कर दिया? फ्लावर्स से और टूल्स से. ठीक है, तो फिर इनके इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि इन्होंने स्किन पे क्लोथ लाना शुरू कर दिया, ये हंट करना शुरू कर दिया, इन्होंने क्लोज टेम्परेचर को अडैप्ट हो गए, और इन्होंने क्या करना शुरू कर दिया? बरी करना शुरू कर दिया फ्लावर्स एंड टूल्स के साथ. और ये कहाँ पे मिले थे? जर्मनी में मिले थे. लेकिन ये इवॉल्व नहीं हुए फ्यूचर मैन में, ये यहीं पर जाके क्या हो गए? एक्सटिंक्ट हो गए. फ्यूचर मैन में आया क्रोमैग्नन मैन, जो फ्यूचर मैन को इवॉल्व करेगा. ये कहाँ से मिले थे? ये मिले थे फ्रांस से. फ्रॉम देयर वेयर वी गेट द फॉसिल्स, वी गॉट द फॉसिल्स फ्रॉम फ्रांस. ये बहुत ज़्यादा इंटेलिजेंट एंड कल्चर्ड मैन थे. देवर इंटेलिजेंट एंड कल्चर्ड मैन, एज वी कैन सी दैट देयर सीसी इज द हाइएस्ट. देवर द इंटेलिजेंट एंड कल्चर्ड मैन. इन्होंने केव पेंटिंग शुरू की. केव पेंटिंग भी इन्होंने ही शुरू की. तो आज हम जो केव्स में देखते हैं नई नई पेंटिंग्स जब हम जाते हैं, तो ये केव पेंटिंग किसने शुरू की थी? क्रोमैग्नन मैन ने ही शुरू की थी. और क्या बनाते हैं? ये एक्सेलेंट टूल्स बनाते हैं. इनके जैसा टूल किसी ने नहीं बनाया. सिर्फ यही है जो एक्सेलेंट टूल्स बनाते थे. रन फास्टर, दे यूज टू रन फास्टर. और कहाँ रहते थे? लिव इन केव. तो वेरी बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है कि फ्रांस में मिले थे. इंटेलिजेंट एंड कल्चर्ड मैन है ये. केव पेंटिंग इन्होंने शुरू की और एक्सीलेंट टूल बनाना इन्होंने शुरू किया. रन फास्टर थे और कहाँ रहते थे? केव्स में रहते थे. बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है. और कहाँ से मिला था? फ्रांस से इनका मिला था. उसके बाद आ गया हमारा मॉडर्न मैन. मॉडर्न मैन जिनको क्या बोलते हैं हम? होमो सेपियन सेपियन. इनमें क्या इम्पॉर्टेंट है कि इनमें हमें फोर कर्व्स दिखने लग गए वर्टीब्रे कॉलम में. जो वर्टीब्रे कॉलम है उसमें से फोर कर्व्स होते हैं. वो फोर कर्व्स हमें किस में दिखने लग गए? मॉडर्न मैन में.